सो हेलो गाइज, आप लोग का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। मैं राजू जी। सो गाइज, इस वीडियो में हम बताने वाले हैं यहाँ क्या होता है कि ये जो रियर शॉकर आप देख रहे हैं, आपके पास कैसा भी साइकिल हो, ठीक है, रियर शॉकर वाली बैक शॉकर में, तो यहाँ पर ये जो जॉइंट होता है, ये जॉइंट के पास से बहुत ही ज़्यादा साउंड का प्रॉब्लम होता है, नॉइस का प्रॉब्लम होता है। जी हाँ गाइज, अगर आप ऑयलिंग वगैरह भी कर देते हैं तो ये नॉइस का प्रॉब्लम रह ही जाता है। तो इसे रिपेयर किस तरीके से करना, ठीक किस तरीके से करना है, मैं बहुत ही अच्छी तरीके से इस वीडियो में बताया हूँ। और गाइज, मैं इससे पहले एक वीडियो बनाया था, तो उसमें हमने बताया था ये शॉकर के बारे में कि नॉइस का प्रॉब्लम क्या से आता है। तो मैं उसमें बताया था कि अगर आप लोग कमेंट करते हैं तो मैं इस पर भी एक वीडियो बना दूंगा। वीडियो पर बहुत ही ज़्यादा प्यार देखे हमने और बहुत ज़्यादा आप लोग कमेंट किए कि हाँ इस पर हमें एक वीडियो चाहिए। फाइनली वो वीडियो आप लोग के लिए ले आया हूँ कि किस तरीके से करना है। यहाँ का जो आप देख रहे हैं, जो जॉइंट देख रहे हैं, गियर सस्पेंस जब आपका काम करता है तो यहाँ जो मूव होता है तो यहाँ पर नॉइस का प्रॉब्लम रह जाता है। ऑयलिंग कर देते फिर भी ये नॉइस का प्रॉब्लम रह जाता है। तो इसे आपको ठीक किस तरीके से करना है, ये नॉइस का प्रॉब्लम ऑटोमेटिकली क्लियर हो जाएगा। जी हाँ गाइस, विदाउट मैकेनिक के अगर आप चाहते हैं कि मैं खुद से ही करूँ तो ऐसा बहुत ही आसान है, ईजी है। जिस तरीके से हम बताएंगे इस वीडियो में उस तरीके से आपको करना है, आपका ऑटोमेटिकली क्लियर हो जाएगा। सो गाइस, चलिए आप लोग का ज़्यादा समय ना वेस्ट करते वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से गाइस, अगर आप हमारे चैनल में नए आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर ले और साथ में बेल आइकन प्रेस कर दे। लाइक करना, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि मैं इस चैनल पर इसी तरह की वीडियो लाता रहता हूँ और भविष्य में आप लोग को इससे भी अच्छी वीडियो मिलेंगे हमारे चैनल पे। सो गाइस चलिए, और गाइस एक चीज़ बताना चाहेंगे, वीडियो को पूरा देखने के बाद अदर दोस्तों को शेयर जरूर करें, क्योंकि वीडियो बहुत ही ज़्यादा नॉलेजफुल है और अदर दोस्तों को काम में आने वाला वीडियो है। सो गाइस चलिए वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन क्या होता है कि इस जगह में जो है ऑयलिंग करने के बाद क्या होता है कि ऑयल जो होता है अंदर की ओर प्रेस नहीं होता, ठीक है। इसके वजह से ये क्या होता है कि यहाँ का जो नॉइस का जो प्रॉब्लम है वो रह ही जाता है। किस तरीके से इसको आपको सॉल्व करना है, ये जो नॉइस का प्रॉब्लम है, अधिकतर शॉकर में जितने भी शॉकर साइकिल है, रियर शॉकर वाले जितनी भी शॉकर साइकिल है, सारे का जितनी भी नॉइस प्रॉब्लम जो आती है यही जगह से आती है और कहीं से नहीं आती है। जी हाँ गाइस, तो इसको किस तरीके से ठीक करना है, चलिए सबसे पहले आप लोग को क्या करना है, चलिए हम बताते हैं। सो गाइस, आपको क्या करना है, चेन कवर जो खोल के निकाल लेना है। इस तरीके से चेन को जो है गियर से बाहर निकाल लेना है। 10 नंबर का स्पैनर लेकर के क्वार्टर पिन को निकाल लेना है। उसके बाद गियर को बाहर निकाल देना है। 2 एलन की रिंच लेना है 6 mm का। इस तरीके से आपको बोल्ट को निकाल लेना, ठीक है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, देखिए बोल्ट में ऑयलिंग किया हुआ है, लेकिन फिर भी जो इसका जो नॉइस का जो प्रॉब्लम था वो रह ही गया था इसके लिए। अब क्या करना है बता रहे हैं। सो गाइस, बताना चाहेंगे जिस तरीके से हम कर रहे हैं इसी तरीके से आपको करना है। साइकिल को आपको उल्टा कर लेना। जी हाँ, अगर आप खड़ा में साइकिल को करते हैं तो सही से नहीं हो पाएगा, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगा। इसके लिए साइकिल को उल्टा कर ले पहले। इस तरीका का एक जुगाड़ ले। जुगाड़ लेने के बाद आस्ते आस्ते आपको हथौड़ी को मारना है, ठीक है। लाग लगा करके अंदर का जो बूस होता है लोहे वाली, वो बूस आपका आस्ते आस्ते बाहर आएगा। चलिए मैं आप लोग को दिखा देता हूँ, देखिए। बूस को सबसे पहले बाहर निकाल लेते हैं, फिर आप लोग को बताते हैं। सो गाइस देखिए, अंदर का बूस हमने निकाल दिए हैं। आपको निकालना है इसी तरीक़ा से। देखिए जैसे कि आप देख पा रहे हैं, बूस हमने निकाल लिया। बूस निकालने के बाद देख पा रहे हैं बूस हमारा पूरा एकदम सूखा हुआ, ठीक है। ऑयलिंग किया हुआ जरा सा भी नहीं है। ऑयल क्या हो कि साइड में हल्का हल्का लगता है, लेकिन इस पर नहीं लगता है। तो इसके वजह से क्या होता है कि जो नॉइस का जो प्रॉब्लम है, यही सबसे बड़ा मेन रीज़न है कि नॉइस का प्रॉब्लम यहीं से आता है। और अंदर का हम बूस भी आपको दिखा दे रहे हैं। अंदर में जो आप देख रहे हैं फाइबर वाली बूस, ठीक है, जिसमें कलर फ्रेम में लगी हुई है, तो उसमें भी देखिए अंदर में एकदम जरा सा भी ऑयल नहीं है। ये जो है सूखा हुआ रहता है। इसके वजह से जो है चाय चाय चिक चिक इस तरह का बहुत बेकार टाइप का आवाज़ जो आता है, ये इसी जगह से आता है। ये बूस को निकालने के लिए इस तरीका का एक जुगाड़ रख ले, ठीक है। ये मुंह जो एकदम चेप्टा होना चाहिए, ठीक है। चेप्टा होगा तो ये आसानी से आपका निकल जाएगा। और एक चीज़ का ध्यान देगा, इसको निकालते समय में आपको स्मूथली और आराम से आस्ते आस्ते निकालना है, ठीक है। हड़बड़ी में आपको जो है हथौड़ी का प्रेस नहीं करना है। और इस तरीक़ा से आपको जो लाग लगा करके एकदम ध्यानपूर्वक और स्थिरता से करें, ठीक है। इसको अगर आप ज़बरदस्ती करते हैं तो ये अगर बूस ख़राब हो जाता है तो फिर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगा और एक्स्ट्रा से ये आपका मिलता नहीं है। जी हाँ गाइस, अगर आपको ऑनलाइन मिल जाए तो मिल जाए, लेकिन रिटेलर में आपको कहीं नहीं मिलेगा गाइस, तो फिर आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगा। तो ये चीज़ का आपको ध्यान देना है और बूस को निकालने का टाइम में। सो गाइस चलिए अब इसे फिट किस तरीके से करना, चलिए आप लोग को बताते हैं। सो गाइस सबसे पहले क्या करना है, ग्रीस ले लेना है। ग्रीस लेने के बाद क्या करना है, ये बूस में आपको सब जगह जो है इस तरीके से बढ़िया से लगा देना है, ठीक है। ग्रीस नहीं है तो फिर ऑयल लगा दे, ठीक है, अगर आपके पास ऑयल है तो। सो गाइस उसके बाद आपको क्या करना है, ऑयल का किप लेकर के थोड़ा थोड़ा ऑयलिंग कर दे अंदर की ओर, ठीक है। ये आपको स्मूथली और आसानी से प्रेस हो जाएगा और जब शॉकर जब जर्क करेगा तो मूव बहुत बढ़िया से होगा। तो ये देखिए हमने ऑयलिंग कर दिए हैं। ऑयलिंग करने के बाद इसको आपको क्या करना है, इस तरीके से
सेंटर में पहले मिला ले, ठीक है। देखिए इस तरीके से सेंटर में मिला ले। अगर आप एक कल्ला करना चाह रहे तो एक कल्ला होगा नहीं, 2 व्यक्ति रहे, ठीक है। कोई अपना दोस्त यार को बुला ले। उसका सेंटर मिलाने के बाद क्या करना है, बूस्ट को फंसाने के बाद हल्का हल्का इसको आपको प्रेस करना है इस तरीके से। देखिए हमने प्रेस कर रहे हैं, ठीक है। ये देखिए देखिए ये जो हिल रहा है इसको आपको जो है इस जगह में सेंटर में, यहाँ पर बूस्ट देखिए अभी तक अंदर की ओर नहीं आया, तो यहाँ पर आपको सेंटर मिला लेना है पहले, ठीक है। उसका सेंटर मिलाने के बाद एक हाथ से जो है इसको देखिए ये जो हिल रहा है इसको आपको पकड़ लेना है। पकड़ने के बाद क्या करना है, फिर से यहाँ पर आपको प्रेस करना है बूस्ट में। देखिए हमने प्रेस किए तो ये देखिए हमारा बूस्ट एकदम जो है अंदर की ओर एकदम जगह पर घाट में बैठ गया, ठीक है। आप कोई दिक्कत नहीं है। हमने बूस्ट को लगा लिए हैं, ठीक है। एकदम अंदर की ओर प्रेस कर दिया बढ़िया से, जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ लेवल में आ गया, एकदम घाट में अच्छी तरीके से बैठ गया है। इस साइड में भी हम आपको दिखा दे रहे हैं, देखिए घाट में एकदम बैठ गया, ठीक है, लेवल में। तो इस तरीके से आपको जो बढ़िया से पहले बैठा लेना है। उसके बाद क्या करना है, देखिए ये जो नट देख रहे हैं ये आपका एलेंकी वाली नट है, जिससे इसी से हमने खोले थे, ठीक है। तो इसे आपको जो इसका टाइट करने का तरीका कुछ अलग है, ठीक है। हम आपको बता रहे हैं, पहले इसको फिट करते हैं। इस तरीक़ा से जो आपको ये कर लेना है, लगा लेना है। और नट जब भी रहेगा आपको क्रैंक साइड में नट रहेगा, ठीक है। ये जो नट दिख रही है क्रैंक साइड में रहेगा। सो गाइज ये नट को आपको टाइट करना है, एकदम आपको लगे कि हाँ टाइट हो गया है तो छोड़ दे। हद से ज़्यादा अगर आप टाइट करते हैं तो ये नट आपका टूट जाएगा। जी हाँ गाइज, ये कच्चा लोहा का नट होता है, इसके वजह से ये नट जो है टूट जाएगा। तो इसे आपको टाइट एकदम हिसाब से, लिमिट बाय लिमिट, और आराम से एकदम आपको जब आपको लगे कि हमारा नट टाइट हो गया है, ठीक है, तो आपको छोड़ दे, ठीक है। एक्स्ट्रा आपको फुल टाइट नहीं देना है। सो गाइस जिस तरीक़े से आप सारा पार्ट्स को खोले थे उसी तरीके से सारा पार्ट्स को फिर से फिट कर लेना है बोल्ट को कंप्लीट करने के बाद। सो गाइज हम आप लोग को अच्छी तरीके से बता दिए हैं किस तरीके से करना है। कोई भी ऐसा आप लोग को अगर प्रॉब्लम हो साइकिल के रिलेटेड में तो आप हमें नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। हमारे इंस्टाग्राम आईडी को अगर फॉलो नहीं किए तो फॉलो कर ले, आप हमें वहाँ से ऐसे मैसेज करके आप हमसे बात कर सकते हैं। और गाइज एक चीज़ बताना चाहेंगे, ये जिस तरीके से हम बताए हैं इसी तरीके से आपको करना है, ठीक है। अगर आपके पास हीरो की साइकिल है, जैसे कि ये हमारा देख रहे हैं हीरो MIG की साइकिल है, और आपके पास अगर A1 कंपनी की साइकिल है तो उसमें भी उसका और इसका सेम सिस्टम रहता, कोई दिक्कत नहीं होता। खाली नट चेंज रहता है और कोई दूसरा बात नहीं है, ठीक। खाली नट चेंज रहता है, बाकी जो काम होता है सेम होता है, ठीक है। अगर अदर कोई साइकिल है आपके पास एटलस की, तो एटलस की उसका सिस्टम कुछ अलग रहता है, लेकिन उसमें भी सेम रहता है, लेकिन उसमें जो अंदर में बूस्ट रहता है उस तरीके से नहीं रहता है। लेकिन आपके पास अगर हीरो की साइकिल है, A1 की साइकिल है, किंबा अदर कोई भी साइकिल है, तो जिस तरीके से हम बताएं उसी तरीके से आपको करना है, आपका क्लियर हो जाएगा। अगर आप हमारे चैनल में नए आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दें, और लाइक करना शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि अदर दोस्तों को भी काम में आने वाला है वीडियो है। सो गाइज चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।